हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब। आज मैं फिर से स्नीजिंग चैलेंज करने जा रही हूँ। ये मोस्ट रिक्वेस्टेड वीडियो है। हालांकि मुझे कोई पर्टिकुलर चीज़ से नहीं आया था स्नीजिंग का रिक्वेस्ट, मतलब आया था कि आप स्नीजिंग चैलेंज करिए। स्नीजिंग चैलेंज आपको काफ़ी अच्छे भी लगते हैं मेरे। लास्ट टाइम मैंने व्लॉग डाला था वट सावित्री व्रत का, और अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो आप जाकर के चेकआउट करिए। बहुत ही अच्छा सा प्यारा सा छोटा सा व्लॉग है ज़्यादा बड़ा नहीं है, इंटरेस्टिंग है। आप बिल्कुल भी बोर नहीं होगे उसे देख करके, तो आप जाकर के चेकआउट करिए। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो आप मेरी बाकी की प्लेलिस्ट भी चेकआउट कर सकते हैं। व्लॉग्स की, चैलेंजिंग वीडियोज़ की, क्लीनिंग वीडियोज़ की मैं डालती रहती हूँ वीडियोज़, जो प्लेलिस्ट आप वो चेक कर सकते हैं। तो आगे बढ़ते हैं कि आज के चैलेंज के लिए मैं क्या यूज़ करने वाली हूँ। तो मैं दो चीज़ें यूज़ करने वाली हूँ आज के चैलेंज के लिए। एक तो है ये ग्रास, सूखी घास है, और ये है मैजिक स्टिक। तो ये मैजिक स्टिक जो है इसको पीछे की तरफ से मैं यूज़ करूँगी क्योंकि आगे की तरफ मसाला लगा होता है, इसीलिए मैंने ये यूज्ड वाली ली है। तो वैसे भी यूज्ड वाली है ये, तो मैं पीछे की तरफ से इसको ट्राई करूँगी स्नीज़ का। और अगर आप को अच्छी लगे वीडियो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहले मैं ये यूज़ करूँगी सूखी घास। देखा, दो आ गई है मुझे, और भी आ रही है आई थिंक। इसे ट्राई करते हैं। ओके, तीसरी आ गई। बहुत गर्मी हो रही है। ये और आ रही है इससे। इससे बहुत जल्दी आ जाती है मुझे सूखी घास से। हरी घास से भी आ जाती है, इससे ज़्यादा जल्दी आ जाती है। थोड़ी सी वैसी होती है ना, सख्त होती है, तो इसलिए नोज़ में जाती है, इसमें गुड़गुड़ी होने लगती है। तो चलिए, इससे हमने ट्राई कर लिया है। ऑलमोस्ट 3 मिनट्स हो गए हैं, 3 मिनट से भी ज़्यादा हो गए हैं। इससे आगे मुझे 3-4 छींके उससे सूखी घास से। तो अब इसको ट्राई करते हैं यूज्ड मैच स्टिक से। इसको ट्राई करते हैं, देखते हैं किससे आती है या नहीं। ओके,
और मैंने 10 मिनट लॉन्गर स्नीजिंग चैलेंज भी बनाया है, आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। तो आप दोबारा से रिक्वेस्ट ना करें कि वो मैं पहले ही बना चुकी थी। एक ही कंटेंट बार बार बनाने में थोड़ा सा इंटरेस्ट कम हो जाता है, इसीलिए मैं डिफरेंट चीज़ों से ट्राई करती हूँ स्नीजिंग। हैंगी से भी मैं कर चुकी हूँ, ग्रास से, पेपर से, ग्रीन पेपर, रेड पेपर, ब्लैक पेपर। अब ये मैजेस्टिक से कर रही हूँ, डिफरेंट थोड़ा सा। ये थोड़ी सी ना मतलब मोटी है इसकी किनारी आगे की, तो इसीलिए आई थिंक थोड़ा सा टाइम लग रहा है, क्योंकि पतली चीज़ों से जल्दी आ जाती है स्नीजिंग। इसे थोड़ा मुश्किल है, आई थिंक आ रही है, ऑन द वे है। ऐसा लगता है कि आ जाती है और फिर नहीं आती, और मैं झूठी स्नीज तो कभी नहीं लेती हूँ। मैं अच्छी कर रही हूँ, ऐसे मैं कभी नहीं करती हूँ। तो जब मुझे आएगी तभी मैं दिखाऊंगी आपको कि आ रही है, अदरवाइज़ नहीं। तो इससे नहीं आई है वो, मुझे अभी तक नहीं आई। मैं इधर से ट्राई करती हूँ ना, जिधर से यूज्ड है ऐसे ट्राई करती हूँ, क्योंकि मसाले वाली तो थोड़ी सी हार्मफुल हो जाती है। अरे और आ रही है। चलिए मैं हंस गई तो सिम पड़ गई, थोड़ी कम पड़ गई, नहीं आ रही है क्योंकि मुझे हंसी आ गई, इसीलिए दोबारा ट्राई करते। दो आ गई, इससे तभी आएंगे आई थिंक। तो ओके, सो ये था मेरा स्नीजिंग चैलेंज। कैसा लगा आपको ज़रूर कमेंट करिएगा, मुझे वेट रहता है आपकी कमेंट्स का, लाइक्स का। तो मिलती है आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छे से व्लॉग या चैलेंज वीडियो के साथ। तब तक के लिए स्टे होम, स्टे सेफ, टेक केयर, बाय बाय।